Hello friends, welcome to Perfect Himalayan Camping and Trekking. Now we are with our guest Mr. Mithu and his friend. और ये बताइए सर कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस कल नाइट कैसी 31st मजा आया, बहुत बेहतरीन, दिल खुश हो गया। दिल खुश काफी अच्छी कैंपिंग थी इनकी, काफी अच्छी फैसिलिटीज, जो सब कुछ आर्गुमेंट बहुत करी अच्छा। वो पूरी आर्गुमेंट को उतरे। पूरे उत्तरांचल में हम कहीं भी रोके, उत्तराखंड सॉरी, पूरे उत्तराखंड में सबसे ज्यादा सेटिस्फाई अगर हम कहीं हुए तो यहाँ बेस्ट प्लान। हम तो आगे जा ही रहे थे, बस हमें ये दिख गया था और बहुत इंजॉयमेंट हो गया हमारा। बहुत बढ़िया, अच्छा ऐसा बन गया, कहीं नहीं हुआ मतलब पूरे उत्तराखंड में कहीं ऐसा एंजॉयमेंट। न्यू ईयर हमारा बहुत बेस्ट हो गया। चलो जी हम बहुत अच्छे इंसान है ये। विश करते हैं बेस्ट ऑफ लक एंड हैप्पी जर्नी, हैप्पी न्यू ईयर। ये लगे रहे। बहुत अच्छा इन्होंने हमें अटेंड भी करा और इनकी आदत भी अच्छी लगी हमें। चलो ठीक है, थैंक यू यार, थैंक यू, मिलते हैं फिर दिल्ली में।